गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। Hyundai एक्सेंट, इसका हमने कॉलम ओपन किया है। ये देख सकते हैं आप। Hyundai एक्सेंट में ये प्रॉब्लम्स बहुत आ रहे हैं। तो काफ़ी कस्टमर के कंप्लेंट्स है कि इसमें शोरूम से 2-3 साल चलने के बाद इसमें साउंड आ रहा है। तो कस्टमर को चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है। ये देखिए किस तरह से आवाज़ आ रही है। खट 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 साउंड आ रहा है। अब इसको हम कंप्लीट रिपेयर करेंगे और कस्टमर को चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि रिपेयर 100% हो जाएगा गारंटी के साथ। ओके।